हेलो दोस्तों, कैसे हैं। ये सैमसंग का वॉशिंग मशीन है। इसका गियर बॉक्स का दिक्कत आया था। ये गियर बॉक्स पूरा जाम है, ये वॉश नहीं हो पा रहा था। हाँ, मोटर से ही। तो कस्टमर का कंप्लेन था कि ये वॉश नहीं हो रहा है। कस्टमर पूछा आंटी को, ये देखिए आंटी चेक कर रही है, पूरा हिल ही नहीं रहा है। ये एकदम स्मूथली ऐसा अभी इसको हम चेंज करेंगे।